अस्सलामुअलैकुम जी, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम जा रहे हैं ज़खाना जो दीर से तकरीबन 23 किलोमीटर दूर है। और ये पीछे हमारे दोस्त बैठे हैं। इनके साथ आज हमारा टूर है। ये हमारे भाई जो है ना, ये सेक्रेटरी में मुलाजिम है और आप आपसे मुखातिब होंगे। जी साहब जी साहब बहुत खूबसूरत जगह है। और हम जो है ना वो ज़खाना की तरफ दवा है। और ज़खाना जो है वो अपर दीर का एक खूबसूरत इलाका है और एक अच्छा टूरिस्ट स्पॉट है। बाकी ये है दोस्तों के इंशाल्लाह हम आपको अपने साथ लिए चलते हैं, आप भी देखें, एंजॉय करें। और वहाँ पे ज़खाना के बारे में मशहूर है कि वहाँ पे हर मौसम में रोज़ाना की बुनियाद पे बारिश होती है और बहुत ही ज़बरदस्त सरसब्ज़ और ख़ूबसूरत इलाका है। इंशाल्लाह आप भी एंजॉय करेंगे, हमारे साथ रहिए। चले जी, तो आगे चलते हैं, हम आपको दिखाते हैं ज़खाना, वहाँ के प्यारे प्यारे व्यूज़ और वहाँ के मौसम के बारे में भी हम आपको बताएंगे इंशाल्लाह। मिलते हैं थोड़ी देर बाद। तो जी हम दो बंदों पहुंच गए। बहुत ही खूबसूरत जगह है, मौसम काफ़ी खुशगवार है और इस जगह की ख़ास बात यह है कि ये दीर टाउन के करीब है। यहाँ पे आप इजीली आ सकते हैं